छोटी बहन गुरदीप कौर ने मैडम को एक प्रोडक्ट दिया था बेनिफिट प्लस वेलनेस के नाम से, तो इन्हीं की जुबानी पूछते हैं इनको क्या क्या रिजल्ट आया है। तो मैम आपका नाम? आशा देवी खटीमा से बोल रही हूँ मैं, चालू में। और मुझे ये पोजिस्ट मिलने से मेरे को बहुत आराम मिला है। मेरे को खांसी हुई थी और बलगम था, गले में खराश थी और पेट में बहुत तकलीफ थी। ये दिक्कत होने की वजह से मैंने ये बहन से मिली, गुरदेव कौर की बहन से मिली, तो मुझे बहुत फ़र्क मिला, बहुत आराम मिला इस दवाई से। मुझे इस दवाई को सबसे बोलना है भाई बहनों से कि ये दवाई आप लोग लेके जरूर लें, भूलना मत। तो थैंक यू मैम करना चाहेंगे आपका और बेनिफिट प्लस वेलनेस का, तो आपको जो इतना प्रोडक्ट ने आराम दिया, तो थैंक यू।